हाय आर्मी, कैसे हो? टुडे साउंड चेकिंग डे 2 तेकुक मूवमेंट से वी ड्राइव करके आ रहा है। जंकुक पीछे खड़ा हुआ है। ये जे होप ने इंस्टाग्राम में स्टोरी लगाई थी, सारे मेंबर्स को फोकस किया जे होप ने, और वी ड्राइव कर रहा है। OMG देखो, आते टाइम वी ड्राइव करके आया और जाने के टाइम पर जंकुक ड्राइव करके जा रहा है। नोटिस करना जंकुक का फेस। सारे मेंबर्स बैठने के बाद जंकुक पीछे देखता है वी बैठा या नहीं। केयरिंग हस्बैंड। अब वी ड्राइव कर रहा था तो जंकुक देख रहा है कि कहाँ जा रहे हैं हम। उसका फेस देखो कैसे देख रहा है। जंकुक ड्राइव कर रहा तो वी भी ऐसे ही खड़ के देख रहा है। कितना क्यूट लग रहा है ना वी। ये मोमेंट्स तो हमेशा होना ही है। वी, जंकुक और जिन बटर सॉन्ग परफॉर्मेंस करते इस टाइम ऐसे लेट गए। पहले के वीडियो में सब डांस कर रहे थे और अब ऐसे लेट गए। जंकुक को देखना कैसे वो वी के पास आके बैठ गया और उसको देखता रहता है। और यहाँ पे वी शूट कर रहा है सारे मेंबर्स को, कैमरा पकड़ के सब कुछ। और यार भी ये मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया क्योंकि ये बहुत लॉन्ग है और देख के आपको तो कुछ याद आ ही गया होगा। चलो मैं दिखाती हूँ। ये देखो, जब भी जंकुक वी को देता है तो नॉटी मूड ऑन हो जाता है, ऐसे करने लगता है। जंकुक एक कैमरामैन बहुत हैंडसम है, मुझे ये चाहिए। वी तो फोकस ही करता रहता है जंकुक का डांस मूव। OMG। यहाँ पे जंकुक बॉक्सिंग करते आता है और वी को क्या करता है देखो, आपको दोनों कितने क्यूट लग रहे हैं ना साथ में। मन तो करता है ऐसे ही देखते रह जाए। आपको तो पता ही है ये तेकुक मोमेंट्स मेरा फेवरेट है।